नमस्कार दर्शकों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है स्पर्श उपचार के हमारे यूट्यूब चैनल में। अगर आपको रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो चुके हैं, आपको साइनस हो चुका है, हर टाइम आपको नोज़ में एलर्जी रहती है, नोज़ ब्लॉक रहता है या बहुत ज़्यादा स्नीजिंग है, या फिर आपको मतलब नाक हर समय बहता रहता है, छींकें आती रहती है या नोज़ ब्लॉक हो जाता है, साइनस से संबंधित प्रॉब्लम है, तो ADEL की 23 नंबर ये मेडिसिन, ये ड्रॉप्स बहुत फ़ायदेमंद है। इसके रिव्यूज़ भी बहुत अच्छे हैं। ये मेडिसिन एक बार इस्तेमाल करके देखिए, आपका बंद नाक हमेशा के लिए खुल जाएगा और जो साइनस की समस्या से आप परेशान हैं वो भी दूर हो जाएगी।